हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ जुकाम एक ही दिन में ठीक हो सकता है। दूध में आपने ये दो चीज़ों को मिक्स करना है। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ जिनको अकेला जुकाम लगा हुआ है उन लोगों ने क्या करना है, यानी जुकाम के साथ आपकी नाक बंद है तो आपने किस ट्रीटमेंट को फॉलो करना है। इसके अलावा जिनका जुकाम, नाक बंद और उसके साथ खांसी की प्रॉब्लम है तो उन लोगों ने कौन सा ट्रीटमेंट फॉलो करना है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना आपका टाइम वेस्ट किए। तो सबसे फर्स्ट, जिनकी नाक बंद है और जिनको जुकाम है उन्होंने एक गिलास गुनगुना दूध लेना है। रात को सोते टाइम उसमें आपने आधा से थोड़ा कम चम्मच मिश्री, यानी जितनी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग मीठा पसंद करते हैं, मिश्री मिक्स कर लीजिए। इसके अलावा इसमें 2 चुटकी काली मिर्च का पाउडर मिक्स कर लीजिए। आपने इसे बॉईल नहीं करना, उबालना नहीं है, ऐसे ही पी लेना है रात को। ऐसा करने से जुकाम ठीक हो जाता है। जिनकी नाक बंद होती है वो खुल जाती है, क्योंकि काली मिर्च एक एंटीसेप्टिक का काम करती है जो बहुत फ़ायदेमंद है। दूध में भी बहुत सारे ऐसे गुण हैं जो हमें एनर्जी देते हैं और हमें तंदुरुस्त रखते हैं। इन दोनों चीज़ों को मिलाना है और इसमें मिश्री डालना बिल्कुल ना भूलें। अब बात करते हैं दूसरी चीज़, यानी जिनको जुकाम के साथ खांसी भी है उन लोगों ने क्या करना है। आपने एक गिलास गुनगुना दूध लेना है, उसमें 2 चुटकी सुंठ यानी कि ड्राई जिंजर, सूखी हुई अदरक का पाउडर, इसमें 2 चुटकी डाल देना है। इसके साथ आपने 1/4 चम्मच, यानी ये 1 चम्मच का चौथा हिस्सा हल्दी मिक्स कर देनी है इस दूध के अंदर। उसे एक उबाला भी देना है आपने और इसे रात को सोते टाइम पी लेना है। ऐसे करने से जिनको जुकाम है, नाक बंद है, उसके साथ खांसी भी होती है, ये ठीक हो जाएगी। ये बहुत खास इन्फॉर्मेशन है और बहुत आसान है। इसके साथ इसका जो रिज़ल्ट है वो भी बहुत इफ़ेक्टिव है। आप इसे ज़रूर फॉलो करें और इसके बेनिफिट भी ज़रूर लें। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो अपने कमेंट्स के थ्रू ज़रूर पूछिए। आपके हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन और उसके अपडेट्स आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय।